आज हम आपको काढ़ा बनाना बताएंगे। इसके लिए हमें 10-15 दाने काली मिरी, 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, 1-1.5 चम्मच अजवाइन का, 10-15 दाने पत्ते तुलसी के, थोड़ा गुड़ और 1.5 गिलास पानी। आधा गिलास पानी हमने पहले से डाला हुआ है, इसमें हमें 1 गिलास पानी और डाल देंगे। उसमें हम गुड़ भी डाल देंगे। पत्ते हमने धो के रखे थे, ये भी डाल देंगे। अजवाइन भी डाल देंगे, काली मिरी भी डाल देंगे और अदरक भी डाल देंगे। अब इसे हम कम से कम भी 10-15 मिनट के लिए उबलने देंगे। देखिए अब ये उबलेगा और इसे हम छान कर रखेंगे। देखिए अब ये उबल रहा है और इसका रंग भी बदल रहा है। ज़्यादातर लोगों को जब भी मौसम बदलता है खांसी सर्दी की शिकायत हो जाती है, और उनके लिए ये घरेलू उपाय सबसे आसान और जल्दी बनने वाला है। आप छोटे बच्चों को भी ये दे सकते हैं, क्योंकि इसमें गुड़ डाला हुआ है। बच्चे को मीठा लगता है, वो ज़रूर पी लेते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। और आप इसे उनको दिन में 2 या 3 बार दीजिए, थोड़ा गर्म दीजिए। देखिए अब ये उबल रहा है। जब ये बस तीसरा हिस्सा रह जाएगा हम इसे छान लेंगे। ये रात को सोते वक्त एक टाइम ज़रूर पिलाएं, सुबह तक खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और हो सके तो दिन में 2 या 3 बार ज़रूर दे दें। देखिए इसका रंग कितना बदल गया है और पानी भी सूख रहा है। ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदेमंद है। देखिए अब मैं इसे बंद करती हूँ और इसे छान लेते हैं। छानने के बाद ये देखिए तीसरा हिस्सा रह गया है। हमने 1.5 गिलास पानी डाला था, ये आधा गिलास से थोड़ा ऊपर है, पौना गिलास भी नहीं है। देखिए इसका रंग भी कितना अच्छा आया है। हाँ, और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।